Hi Sarthak, welcome to Bullseye Jaipur and congratulations to you that you got selected into the most prestigious law institute of India, which is also known as Harvard of East, LLS Bangalore. Congratulations to you. Thank you, sir. Okay, Sarthak, tell me something about yourself. अपने बारे में आप कुछ बताइए. आप आपने आपको कैसे पता चला कि आपको लॉ की तरफ जाना है? And what was the time, या फिर किसी ने आपको push किया side में? And what is the most important thing that a CLAT aspirant need to do? Please, over to you, beta. So, I liked reading from 8th and 9th onwards. So, I used to read books. I even read books of NLS का graduate है एक गौतम भाटिया. तो उनकी book मैंने पढ़ी थी. तो उसके बाद से मुझे law में काफी interest था. तो इसलिए गौतम भाटिया. हाँ, इसके सब्जेक्ट भी मुझे काफी पसंद थे. मतलब इन लीगल के न्यूज़पेपर पढ़ने का शौक एक बार जब प्रिपरेशन शुरू की उसके बाद से. सो आई मेनली आई लाइक द सब्जेक्ट्स. ठीक है, ओके, ग्रेट. और आपको अभी के लिए आप मुझे बताइए कि आपको क्या लगता है कि सबसे इम्पोर्टेंट चीज जो है टू क्रैक द क्लैट वो क्या रहा आपका? सो क्लैट इज नॉट लाइक जेई एंड you know BBA exams. You don't require math and all. You just need to like your subjects. If you like reading, if you like reading the newspapers, if you like, you know, like to know what's going on around the world, you will definitely clear the paper. And it's not about how well you are prepared. It's about how badly you want to get into the top three national law schools of the country. मुझे एक चीज बताओ कि आपका जर्नी कैसा रहा ओवरऑल इसके लिए, और कौन से ईयर में आपने प्रिपेयर करना शुरू किया, एंड हाउ वाज द जर्नी? सो आई स्टार्टेड इन 11th. आई डिड नॉट डू एनीथिंग इन 11th. उसका ओल्ड पैटर्न पे मेरे मार्क्स भी नहीं अच्छे आते थे बिकॉज it required a lot of cramming up in English, every subject, GK also, English mein vocabulary, maths mein plain formulas. So I gave up in 11th. Then when the pattern changed, so I realized, yeah, I can do this because it's inclined towards my interest. So I started reading, I started giving a lot of mocks. I gave a lot of LSAT mocks in the beginning and towards the end of my preparation as well. So yeah, that's what helped me, I guess. So how did LSAT mocks help you, like in which subjects? In every subject except maths, because you need to read a lot in this paper. Is saal to maths mein bhi you had to read a lot, koi graph nahi tha. Yes. So LSAT mein Khan Academy mein I gave a lot of mocks. Around 9 mocks I gave from Khan Academy, and around 30 prep tests are available free on the net, right? So wo bhi maine solve kiya tha. वो काफी है. हाँ, वो बिल्कुल फ्री रहता है. आई थिंक खान स्टडी ग्रुप जो है वो कंप्लीटली अपना फ्री रहता है. खान एकेडमी जो है, ठीक है. ठीक है, व्हाट आर योर हॉबीज एंड हाउ योर हॉबीज हेल्प्ड यू टू क्रैक क्लैट? आई डोंट हैव लाइक मेनी हॉबीज. आई ओनली लाइक टू रीड एंड प्ले. रीडिंग इज आल्सो अ हॉबी. हर बच्चे को बोलते हैं कि ठीक है आपने ये पेपर को पढ़ लिया, अब उसका टाइम आपको लिखकर जो है डेली बेसिस पे भेजना है. एंड एक्चुअल में उससे बहुत सारे बच्चे जो इनफेक्ट बहुत नीचे आने वाले थे वो एटलीस्ट दे आर गेटिंग इन टू एनएलयूज. तो रीडिंग मुझे लग रहा है कि जितने भी इंटरव्यू अभी तक हमने किया उन सबके अंदर एक ही कॉमन चीज निकल के आ रही है, दैट इज रीडिंग. यू नीड टू बी अ एविड रीडर टू क्रैक क्लैट एग्जामिनेशन, राइट? ओके, सो हाउ यू केम टू नो अबाउट बुलसाई जयपुर? सो एवरी क्लैट एस्पिरेंट हु इज इनटू द प्रिपरेशन लाइक 6-7 मंथ्स नोज अबाउट बुलसाई जयपुर, राइट? आपका प्राइम एवरीवन वॉचेस योर प्राइम. Every top 100, 200 ranks, they've definitely watched the Primes once. So I watched the Primes and Aniket sir's ka DI lectures. Unka percentage. Aniket sir, Fido sir. YouTube पे कोई Aniket sir जानता नहीं है. हाँ, तो Fido sir, I think आपने Fido sir की classes देखी हैं पहले तो. Yes. आपने Prime देखने से पहले शायद DI की classes देखी हैं. Yes sir. हाँ. So आपको कैसा लगा कि how it is different from other coachings? बाकी coaching से कैसे लगे DI का pattern हमारा?
इट इज एब्सोल्युटली डिफरेंट, मतलब इतना काफी, मतलब शॉर्ट ट्रिक्स अदर जो बाकी कोचिंग बताते हैं वो वही होते हैं जो बुक्स में दिए होते हैं, बट बुलजाई पे पहले कॉन्सेप्ट समझाते थे सर, फिर लंबे मेथड से कराते थे, फिर शॉर्ट वाले से कराते थे कि फायदा क्या है, तो आपको याद ऐसे याद रहती है ट्रिक्स, वरना यू टेंड टू फॉरगेट द ट्रिक्स इन मैथ्स। ये सर का ट्रिक जो शॉर्टकट्स है, मेरे ख्याल से उससे काफी बेनिफिट मिला है सर, सर के जो सर ने शॉर्टकट्स लगाए हैं उससे काफी बेनिफिट मिला। ठीक है, अभी मुझे एक चीज बताओ कि व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ मॉक्स इन योर प्रिपरेशन। आई कैन नॉट overstate the importance of mocks. So I gave around like 90 mocks at least in 12th only, not excluding the one that I gave in 11th. So I did not give many sectional tests or topic tests. I just, you know, solved all my mocks and analyzed them well. Because if you're doing 12th with CLAT, so I don't think you'll have that much time to solve every sectional test and topic test. So just give every mock you get with give it your best shot. Every mock you should give your best shot and prepare well for it. So and analysis. Yeah. Yes. Yeah. Okay. So analysis is really very important according to you. Yeah. Okay. Analysis takes you to analysis. Yeah. Okay. Fine. Great. So what do you think ki, what is the importance of Bullsai Jaipur in your preparation? How we added value to your preparation? So the first I'll start with GK, because the topics you covered, they were really, really important topics. Like if you've done primes, you will definitely crack the GK section, but not of this year, obviously, because very, very unexpected. It was an illogical section this year. Yeah, so उसका नाम logical reasoning जैसे होता है तो illogical knowledge होना चाहिए था वहाँ पर उसका नाम। So primes, you even the with the 2021 batch, I don't know how it went with 2020 batch, we revised all the topics thrice on YouTube. आपने पहले cover कराया, फिर एक बार revise कराया, फिर third time, फिर second time, फिर से revise कराया. So उसके बाद like the question which came in this year's exam, ki first prize kisko mila tha. So you had actually gotten the name wrong in the PDF, and you were converting it from a K to a J. I don't know, you had gotten the spelling wrong. So that's how I remembered वहाँ पे कि इसका answer यही होगा. So ठीक है, हाँ, this I definitely held in my GK. And math तो obviously, मतलब अगर मैंने नहीं किया होता यहाँ पे maths को मेरे को 5 number रह ही जाते. तो obviously अनिकेत सर ने वो 5 number जो है वो अनिकेत सर को dedicated है. Yeah. ठीक है. Okay. So how likely you are going to recommend Bullseye Jaipur to the next year aspirants? 100%. I just wish I joined Bullseye Jaipur earlier, because your legal reasoning section also, some coachings tend to give a very lengthy legal reasoning section, and that does not come in the paper, or too easy legal reasoning section. But here it was very close to the paper. So I loved that section also. So definitely 100% recommend Bullseye Jaipur. Yeah. Okay. Sartak, what actually I wanted to ask, what is your reading speed? Have you ever measured it? Reading speed, words per minute में. एक बार किया था, but वो काफी easy text था, तो उस पे मेरा आया था 450. तो वो पर text काफी easy था, तो इसलिए उससे कम. मतलब daily तुम ऐसे measure नहीं करते थे? Daily नहीं देखते थे. मतलब on an average calculate नहीं किया. Already अच्छी. It is around. Okay. So reading speed का importance जो है वो काफी है. Actually मेरे एक student है जिसका reading speed 190 कुछ था. एंड अभी उसका 350 कुछ हो गया था, उसके मॉक्स में तो अच्छे आ रहे थे, पर अभी पेपर के दिन थोड़ा वो हो गया, होता है ना, बहुत लोगों के साथ हुआ था ना, पेपर लेट से मिला था एंड वो तो ठीक है, रीडिंग का बहुत ज्यादा रोल है पेपर में. ओके ठीक है. सो अभी आप एनालिस्ट में जा रहे हैं, लास्ट ईयर भी बहुत सारे बच्चे हैं जो एनालिस्ट के अंदर हैं, और विश यू ऑल द लक बेटा. और इसके साथ साथ बस मैं एक चीज पूछना चाहूंगा कि नेक्स्ट ईयर एस्पिरेंट्स के लिए आप क्या सजेशन देना चाहते हो, कि एक ऑनेस्ट ओपिनियन कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मत भूल जाना. सो आईड से डोंट डिपेंड ऑन वन सेक्शन टू इंक्रीज योर स्कोर्स, बिकॉज़ वी ऑल वर एब्सोल्युटली डिपेंडिंग ऑन जीके एंड मैथ्स टू एटलीस्ट गेट अस टू अ 40, बट आई डोंट थिंक एनीबॉडी क्रॉस 40 दिस ईयर इफ यू कंसीडर बोथ ऑफ देम कंबाइंड. एंड इंग्लिश एंड सीआर, इफ यू लेफ्ट इंग्लिश एंड सीआर, इट वाज अ वेरी इजी पेपर इन टर्म्स ऑफ इंग्लिश एंड सीआर, गेम से बाहर है.
बहुत अच्छा था उसमें क्वेश्चन का स्टैंडर्ड भी था बट दिस ईयर क्वेश्चन आर लाइक कि कौन सी पॉइंट पे लड़ाई हुआ है मे में कौन सी डेट को आपस में हल्का सा स्कफल हुआ था इंडियंस और चाइनीज का तो वो मतलब डेथ कब हुई थी खैर अपने बच्चों ने जिन्होंने क्लासेस लगाई थी उन्होंने बीच में से कोई भी सेट पूरा करने वाला नहीं था बट एटलीस्ट 2-3 क्वेश्चंस जो थे वो हर बच्चा कर सकता था इनफैक्ट प्राइम पावर के अंदर जो सेट नंबर 73 है वो कम्प्लीटली जो है वो आया हुआ है पेपर में जो वेटलैंड वाला कंसेप्ट था वो कम्प्लीटली आया पेपर के अंदर तो जिन्होंने सेट नंबर 73 किया होगा उनका भी हो गया होगा Sir, I have not calculated it. I around nine. दोनों मिलता है तो क्या करोगे? क्योंकि तुम्हारे घर के पास है. No, not NLS definitely. NLS always. Yeah. NLS के बाद NLS ना होता, नालसार में choose करना होता तब NLU Delhi. But अभी के लिए I will definitely recommend you NLS. और I think आज शुरू भी हो चुका है. Yeah, tomorrow it's starting. तो मतलब आज कल से आपका orientation शुरू हो जाएगा. That's great. ठीक है सो विश यू ऑल द बेस्ट ऑफ लक दो महीने बाद एग्जाम भी शुरू है हाँ सितंबर में खत्म भी हो जाएगा उसका ठीक है आपको बहुत बहुत कांग्रेचुलेशंस भगवान करे आपको कॉर्पोरेट में जाना चाहो कॉर्पोरेट में लिटिगेशन में जाना चाहो लिटिगेशन में जिस भी फील्ड में आप जाना चाहो आप उसमें अच्छे से तरक्की करो हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं थैंक्स अ लॉट सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस सार्थक एंड आई विल गेट कनेक्टेड टू यू अगेन मैं एक बार आपसे वापस बात करता हूँ ठीक है ओके बाय बाय